क्या आपको पता है कि इंग्लैंड की सबसे बड़ी चोरी 60 साल के बुजुर्गों ने की थी? 2015 में लंदन के हैटन गार्डन में एक तिजोरी थी। यहाँ करोड़ों के गहने और सोना रखा था। एक गिरोह ने इसे लूटने की योजना बनाई, लेकिन ये कोई जवान चोर नहीं थे। इनकी औसत उम्र 63 साल थी। लोग इन्हें डायमंड वीजर्स कहते थे। महीनों तक इन्होंने रिकी की। बूढ़े आदमी का भेष बनाकर इलाके में घूमते रहे। ईस्टर के वीकेंड पर वे तिजोरी में घुसे, अलार्म बंद किया, कंक्रीट की दीवार में छेद किया, 73 सेफ डिपॉजिट बॉक्स खाली कर दिए, 200 मिलियन पाउंड का माल चुराया। पूरा इंग्लैंड हैरान था, इतने बूढ़े लोगों ने इतनी बड़ी चोरी कैसे की? लेकिन एक गलती ने इन्हें फंसा दिया। पब में जश्न मनाते हुए सीसीटीवी में कैद हो गए। एक रसीद गिरा दी, बस खेल खत्म।